नमस्कार दोस्तों, आज की जो वीडियो है इसके अंदर हम बात करने वाले हैं एयर कंडीशन के बारे में। एयर कंडीशनिंग के बारे में शुरू करने से पहले जो है इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से जो है हमारी कार के अंदर जो है हीट इंट्रोड्यूस होती है। बहुत से लोग बोलेंगे कि सिर्फ जो है सन की वजह से आती है, लेकिन आज की जो वीडियो है इसका मैं पूरा कवर करने वाला हूँ कि कौन कौन सी जगह से जो है बेसिकली हीट आती है। और अगर आप इन फ्यूचर अगर अपनी कार को जो है कूल रखना चाहते हैं तो कौन कौन सी जगहों का जो आपको ध्यान रखना चाहिए, ताकि जब भी आप अगले आने वाले कुछ समय में अपनी कार को अगर कूल रखना चाहते हैं तो इन सब चीज़ों पे अगर आप थोड़ा ट्यून करेंगे तो आपको जो है अपनी कार जो है बहुत ज़्यादा ठंडी देखने को मिल सकती है। तो आप जो अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं ये जो है बेसिकली हमारा पूरी कार का जो है 2D ड्राइंग है। तो इसके अंदर जो है हम देखेंगे कि कौन कौन सी जगह से जो है आपको जो है हीट लोड जो है हमारी अंदर ऐड हो रही है हमारी कार के अंदर। तो इस ड्राइंग में जो आप देख सकते हैं कि आपको लेकिन सबसे ज़्यादा मेजर पोर्शन जो है आपको दिखेगा कि ये वाला जो है सबसे ज़्यादा मेजर पोर्शन है। और बहुत कॉमन लोगों को पता होता है कि सिर्फ जो है हमारे सन लोड की वजह से ही जो है हीट जो है हमारे व्हीकल के अंदर ऐड होती है। लेकिन ये जो है एक बहुत बड़ा मिसअंडरस्टैंडिंग है। आपने अपनी कार के अंदर देखा होगा जब कभी भी आप बोनट खोलेंगे तो इंजन के बाद और कैबिन जहाँ पे शुरू होता है वहाँ पे जो है आपको एक ब्लैक कलर की जो है यहाँ पे एक आपको पूरा शीट दिखेगी। उस शीट को हम बेसिकली बोलते हैं फायर वॉल। तो फायर वॉल जो है बेसिकली हमारा यूज़ होता है कि जो हमारा इंजन से हमारे कंपार्टमेंट को अलग करने के लिए। लेकिन वो जो है एक हीट जो है तब भी ऐड होती रहती है हमारे कैबिन के अंदर। इसीलिए जो है आप कभी छू के देखेंगे आपके एसी के कंपार्टमेंट या उस फायर वॉल को तो वो भी जो है थोड़ी बहुत गर्म रहती है, क्योंकि इंजन की जो हीट है वो उसके अंदर ऐड अप होती जा रही है। और जो दूसरी हीट्स होती हैं एक रोड हीट होती है, एग्जॉस्ट हीट होती है। एग्जॉस्ट हीट जो है बेसिकली हमारे एग्जॉस्ट पाइप के अंदर से आती है। तो इसके अंदर जो है बेसिकली हमारा एक पाइप का एग्जॉस्ट हीट जो है वो ऐड होता है। दूसरा जो यहाँ पे आपको जो है ये कैटलिटिक कन्वर्टर्स हो सकते हैं, मफलर्स हो सकते हैं, इन सब कंपार्टमेंट्स के अंदर से भी जो हीट जो है हमारे बॉडी कंपार्टमेंट के अंदर जो है ऐड होती रहती है। उसके बाद जो है आखिरी जो सबसे इंपॉर्टेंट या फिर मैं कहूँ जो बहुत ज़्यादा कम बात किया जाता है जिस हीट के बारे में, वो है हमारा रोड हीट। अब रोड हीट भी जो है धीरे धीरे हमारी व्हीकल के अंदर ऐड होती रहती है। जैसे जैसे आपकी गाड़ी या मान लीजिए आपकी गाड़ी कहीं पार्क है, चल रही है, तो दो तरीके की जो रोड जो है बेसिकली हमने देखी होगी। एक आरसी की बनी हुई होती है, दूसरी जो है एसफल्ट की होती है। तो इन दोनों के अंदर जो है हीट जो है अच्छी खासी जो है इजेक्ट होती है। जो इजेक्ट होती है वो जो है हमारे कैबिन के अंदर जो है आती रहती है। तो इन सब चीज़ों से लड़ने के लिए बेसिकली जो है हमारा एसी काम करता है। तो इन सब चीज़ों ये सारी चीज़ें जो है बेसिकली कॉमन या फिर मैं कहूँ ऐसी जो हीट्स हैं वो ऐड होती रहती हैं। ये सिर्फ हीट जो है सिर्फ हमारे सन की वजह से ही नहीं होती, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनकी वजह से जो है हीट हमारी कार के अंदर ऐड होती रहती है। तो आशा करता हूँ आपको जो है ये वीडियो अच्छी लगी होगी हीट के ऊपर। तो आगे आने वाली वीडियो में जो है हम बात करेंगे कि क्यों जो है हमारी रेडिएटर्स के अंदर रेडिएटर कैप का इस्तेमाल किया जाता है। आशा करता हूँ आपको जो है ये वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, क्योंकि हर हफ्ते जो है हम ऐसी वीडियोज़ डालते रहते हैं। धन्यवाद।